सो इन टुडेज लेक्चर वी विल डील विद साइंस एंड साइंटिफिक मेथड्स एज अप्लाइड इन द फील्ड ऑफ सोशियोलॉजी. सी वी हैव ऑलरेडी कवर्ड मॉडर्निटी एंड इमर्जेंस ऑफ सोशियोलॉजी. हम जो टॉपिक है सोशियोलॉजी एंड कॉमन सेंस और सिमिलरली सोशियोलॉजी एंड इट्स रिलेशनशिप विद अदर डिसिप्लिन्स राइट, वो हम तभी कवर कर पाएंगे व्हेन वी हैव कवर्ड द वेरियस थिंकर्स राइट. अगर अभी हम उसको पढ़ने की कोशिश करेंगे देन वी विल ओनली डेवलप अ सुपरफिशियल अंडरस्टैंडिंग ऑफ दोज पर्टिकुलर टॉपिक्स. सो एज ऑफ नाउ आई विल बी स्टार्टिंग विद साइंस एंड साइंटिफिक मेथड्स राइट. तो सबसे पहले हम ये देखने की कोशिश करेंगे किसी इसको पूरे को हम जो पढ़ने की कोशिश करेंगे उसके पीछे एक सीक्वेंस होगा, जिस सीक्वेंस में हम ये वेरियस टॉपिक्स को कवर करेंगे रिलेटेड टू चैप्टर टू ऑफ पेपर वन राइट. सो फर्स्ट विल बी डीलिंग विद साइंस एंड साइंटिफिक मेथड्स. Now we have already understood the backdrop of science while we were studying about modernity in the 17th and 18th century Europe, right? We saw how science emerged as a major sort of way of acquiring knowledge. तो science जब हमने बात करी हमने various philosophers को पढ़ा, हमने René Descartes को पढ़ा, David Hume को पढ़ा, subsequently we also talked about the scientific revolutions also. तो साइंस क्या है, व्हाट इज साइंस, हाउ डू वी डिफाइन साइंस, क्वेश्चन इज व्हाट एक्चुअली इज साइंस राइट. देन इज देयर एनी डेफिनेशन ऑफ साइंस, और इज देयर एनी पर्टिकुलर वे इन विच वी कैन डिस्क्राइब विद द हेल्प ऑफ वर्ड्स कि साइंस है क्या राइट, उसकी डेफिनेशन क्या है. एंड द थर्ड थिंग इज वेदर देर इज एनी सिंगल डेफिनेशन ऑफ साइंस. तो साइंस को हम पढ़ेंगे उससे पहले हमें साइंटिफिक मेथड देखना पड़ेगा कि साइंटिफिक मेथड है क्या. वंस वी हैव अंडरस्टूड द वेरियस एस्पेक्ट्स करेक्टरिस्टिक्स ऑफ साइंटिफिक मेथड देन विल बी एबल टू डिफाइन एज टू व्हाट डज द टर्म साइंस स्टैंड्स फॉर राइट. तो साइंस क्या है बेसिकली, साइंस इज अ वे इन विच वी एक्वायर नॉलेज. सो साइंस इज बेसिकली एक्विजिशन ऑफ नॉलेज. Right, this acquisition of knowledge will be pertaining to particular phenomenon, right, particular subject matter. There will be particular subject matter for it. We will be studying various phenomenon, right. So the way in which we acquire knowledge about these various subject matters or the phenomenon that the science studies, there is a certain way in which science studies everything, right? There is a certain way in which science studies everything. Way, or there is a methodology behind the acquisition of this knowledge. Or there is a certain approach, right, in which we study these various problems or subject matter of science. Right, so science has a particular spirit. There is a spirit in science. The way in which we approach a particular problem, that matters a lot in science. So if we'll be able to study this way, methodology, approach or spirit of science, and this is mainly involved in the use of scientific methods. Hum jo methods apply karenge, jo methodology use karenge
in order to acquire this knowledge, right? The scientific methods. Once we have understood the scientific methods and the way in which we acquire knowledge, we will be able to define science and we will be able to study its various characteristics, right? So hamara jo the entire next 3 to 4 lectures will be divided in a particular way. So first we'll be studying the scientific method. Once we have studied the scientific method, we'll be able to define what science is, right? So this will be our second step. Now see, jo humne baat ki subject matter of phenomenon, right? Now there is a particular way in which science acquires knowledge, right? So for example, physics or chemistry or biology or astronomy, right? So these different scientific disciplines, they have a very different subject matter, right? They have a particular domain to study, okay? But all these disciplines are called sciences because all of these use a common methodology, approach or spirit. They have a common scientific method to approach various problems, right? So all these disciplines are sciences, right? What do they study? They study matter. For instance, physics study motion, right? Motion pertaining to various bodies. Physics study atoms, right? Whereas chemistry study the various molecules, compounds or the reactions between these matter. Biology studies human organs, right? Similarly, astronomy studies the heavy planetary bodies. So all these disciplines, they study matter, and these since they study the physical matter, they are known as the physical sciences. So now we'll be dealing with the two categories of sciences, like, so these are all physical sciences. Now similarly, there will be another category of sciences, right? So this category will be, this could be psychology sociology, political science, philosophy, right, and many more disciplines. Now there is a debate whether these disciplines constitute proper sciences or not. There is a debate among various proponents. For instance, there is a school of thought that is known as positivist in the sociology. They advocate for the application and use of scientific methods in the discipline of sociology. So according to them, sociology is a science because sociology will be using the scientific methods. The scientific spirit will be there in the researcher while trying to approach any particular problem, right? Similarly, psychology और पॉलिटिकल साइंस. पॉलिटिकल साइंस में भी जब हमने लोक के बारे में पढ़ा, हमने होब्स के बारे में पढ़ा, तो हमने देखा कि होब्स ने भी साइंटिफिक मेथड का यूज़ किया था. सिमिलरली हमने एडम स्मिथ के बारे में पढ़ा, इकोनॉमिक्स के बारे में पढ़ा, राइट? सो ड्यूरिंग द 18th-19th सेंचुरी, ड्यूरिंग द हाई पीरियड ऑफ साइंस, बिकॉज साइंस क्या इतनी तरक्की कर रहा था, साइंस क्या है, ऐसे ऐसे क्वेश्चंस का आंसर प्रोवाइड कर रहा था दैट इवन रिलीजन कुड नॉट डू, राइट? व्हाई डज इट रेन, ठीक है? हाउ टू एलिमिनेट वेरियस एपिडेमिक्स थ्रू द इन्वेंशन ऑफ वैक्सीन्स, राइट? सो साइंस वॉज कंट्रीब्यूटिंग टू सॉल्विंग वेरियस प्रॉब्लम्स विच इवन द रिलीजन डिड नॉट हैव आंसर्स टू. सो साइंस क्या था, बड़ा ही एग्रेसिवली राइज कर रहा था उस टाइम पे, ठीक है? एवरी वन वॉज ट्राइंग टू यू नो यूज दीज द अप्रोच ऑफ साइंस और साइंटिफिक मैथड्स बिकॉज साइंस हैड सर्टेन टेंजिबल प्रैक्टिकल बेनिफिट्स विच इज ब्रॉट टू द लाइफ ऑफ मैन, राइट?
तो सिमिलरली ऑल दिस डिसिप्लिन स्टार्टेड एडवोकेटिंग द यूज ऑफ साइंस एंड साइंटिफिक मेथड. नाउ एज दे आर ऑल्सो यूजिंग द साइंटिफिक मेथड्स दे विल ऑल्सो बी कॉल्ड साइंसेज, बट दे आर कॉल्ड सोशल साइंसेज बिकॉज इन ऑल ऑफ दिस डिसिप्लिन्स दे विल द मेन एलिमेंट दैट दे विल स्टडी इज द मैन, राइट. सो दीज आर नोन एज सोशल साइंसेज. साइकोलॉजी माइंड को पढ़ता है मैन के, सोशोलॉजी जो मैन है उसका वेरियस सोशल ग्रुप्स और सोशल सेटिंग्स में क्या बिहेवियर रहता है, क्या सोशल इंस्टीट्यूशन रहते हैं वो पढ़ता है. सिमिलरली पॉलिटिकल साइंस ये पढ़ता है कि पॉलिटिकल अफेयर्स ऑफ मैन उसको कैसे गवर्न किया जाए. हमने पढ़ा था जब होप्स और लॉक के बारे में देखा कि मैन का एक पर्टिकुलर नेचर होता है और उसी के हिसाब से उसके पॉलिटिकल अफेयर्स होना चाहिए. दैट इज व्हाई होप्स एंड लॉक्स केम टू डिफरेंट थ्योरीज बिकॉज दे हैव डिफरेंट कंसेप्शंस ऑफ ह्यूमन नेचर, राइट. सिमिलरली फिलोसफी एंड इकोनॉमिक्स डील्स विद द यूज ऑफ साइंस, सो दैट इज व्हाई दे आर कॉल्ड एज सोशल साइंसेज, राइट. नाउ वंस यू हैव स्टडीड द साइंटिफिक मेथड देन विल बी स्टडीइंग साइंस. देन थर्ड स्टेप विल बी स्टडिंग इज पॉजिटिविज्म, राइट, पॉजिटिविस्टिक मेथडोलॉजी. दिस विल बी अवर थर्ड स्टेप बिकॉज वंस वी हैव स्टडीड द वेरियस कैरेक्टरिस्टिक्स और साइंटिफिक मेथडोलॉजी द जो पॉजिटिविस्ट होंगे, जो सोशोलॉजिस्ट हैं हु आर एडवोकेटिंग फॉर द यूज ऑफ साइंटिफिक मेथड्स इन द डिसिप्लिन ऑफ सोशोलॉजी एंड टू स्टडी वेरियस सोशल प्रॉब्लम्स, राइट, दे विल बी कॉल्ड पॉजिटिविस्ट. फॉर एग्जाम्पल ऑगस्ट कॉम्ट, हर्बर्ट स्पेंसर, राइट. सो ऑल दीज आर पॉजिटिविस्ट. सो वंस वी हैव स्टडी द साइंटिफिक मेथड देन विल बी स्टडिंग एज टू वट पॉजिटिविज्म इज, ओके. सो दैट विल बी अवर थर्ड स्टेप. नाउ वंस वी हैव स्टडीड पॉजिटिविज्म तो दूसरे जो सोशोलॉजिस्ट होंगे, दूसरे स्कॉलर्स वो आएंगे, वो क्या है, क्रिटिक देंगे पॉजिटिविज्म का. दे विल से कि हम क्या है, साइंटिफिक मेथडोलॉजी, राइट, हम क्या है, क्वांटिफिकेशन, डेटा, फैक्ट्स, फिगर, पॉजिटिविस्ट आइडियोलॉजी इज नॉट एप्ट टू स्टडी द मैन बिकॉज मैंस बिहेवियर इज नॉट लाइक मैटर. एक फिजिकल मैटर के लिए मैन उसका और मैन का सिमिलर बिहेवियर नहीं है. सो वी नीड टू हैव अ सेपरेट मैथडोलॉजी इन ऑर्डर टू स्टडी द वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ मैन. इज डायनेमिक इन नेचर, राइट, मैन हैज कॉन्शियसनेस, ठीक है, तो मैन की इंटरनल कॉन्शियस है, तो उसके हिसाब से और मैन का जो नेचर है बड़ा अनप्रिडिक्टेबल है. देन हाउ कैन वी स्टडी, हाउ कैन वी यूज दीज साइंटिफिक मेथड्स, वी कैन नॉट हैव द सेम अप्रोच. जिस हिसाब से वो मैटर को पढ़ते हैं तो मैन कैन नॉट बी स्टडीड इन द सिमिलर मैनर. तो इसके बाद आएगा नॉन पॉजिटिविस्ट मेथडोलॉजीज. ठीक है, इसमें आपका आ गया फिनोमिनोलॉजी, सिंबॉलिक इंटरेक्शनिज्म, इथनो मैथडोलॉजी, राइट, वेरियस काइंड ऑफ दीज नॉन पॉजिटिविस्ट मैथडोलॉजीज. सो दे विल बी गिविंग अ क्रिटिक ऑफ पॉजिटिविज्म. सो दिस विल बी अवर फर्स्ट स्टेप, राइट. नाउ अब हमने ये देख लिया कि एक जो है बोल रहा है कि साइंटिफिक मेथड का यूज कर सकते हैं, एक इनका क्रिटिक कर रहा है कि वी कैन नॉट यूज साइंस. तो वंस वी हैव स्टडीड द पॉइंट थ्री एंड फोर्थ, राइट, तो आवर फिफ्थ पॉइंट विल बी एबल टू आंसर इज सोशियोलॉजी अ साइंस बिकॉज वी हैव ऑलरेडी एज विल बी डीलिंग विद बोथ द पर्सपेक्टिव साइंस एंड नॉन साइंस, वेदर साइंस, वेदर सोशियोलॉजी इज अ साइंस और नॉट. सो इसके बाद हम एक कंक्लूजन ड्रॉ करेंगे वेदर सोशियोलॉजी इज अ साइंस, राइट. सो दैट विल बी अवर फिफ्थ पॉइंट ऑफ डिस्कशन इन दिस सेकेंड चैप्टर. तो एक बार हमने ये एस्टेब्लिश कर लिया कि सोशियोलॉजी साइंस है या नहीं है, देन एक फर्दर टॉपिक है आपके सेकेंड चैप्टर में, दैट इज फैक्ट वैल्यू एंड ऑब्जेक्टिविटी. सो इट विल नथिंग बी बट बी अ कॉम्बिनेशन ऑफ 1, 2, 3, 4 एंड 5. जब हमने ये सारा पढ़ लिया है, ठीक है,
सो इट इज़ नॉट अ सेपरेट टॉपिक, राइट? इन जितने के जितने टॉपिक्स हैं, इन सबका इंटरकनेक्शन है दिस सिक्स्थ टॉपिक, दैट इज फैक्ट वैल्यू एंड ऑब्जेक्टिविटी. तो हम इसको क्या है, विल बी एबल टू डील विद दिस टॉपिक इन जस्ट 10 to 15 minutes, बिकॉज वी हैव ऑलरेडी एक स्ट्रक्चर बना लिया होगा, हमने वेरियस व्यू पॉइंट्स डिस्कस कर लिए होंगे, एंड इन सब व्यू पॉइंट्स को आपस में जब आप ऑर्गेनाइज करोगे, देन यू विल बी एबल टू आंसर दिस पर्टिकुलर टॉपिक, द टॉपिक ऑफ फैक्ट वैल्यू एंड ऑब्जेक्टिविटी, राइट? ठीक है. सो सी, वन इज साइंस, साइंटिफिक मेथड. सबसे पहले हमने ये पढ़ा, हमने फीचर्स देख लिए, सारी कैरेक्टरिस्टिक देख लिए. फिर पॉजिटिविस्ट क्या होंगे, पॉजिटिविस्ट क्या बोलेंगे, ये जो वेरियस मेथडोलॉजीज है, साइंटिफिक मेथड की जो अप्रोच है, ये हमें अप्रोच इन सबको यूज करना है, ठीक है? तो देन देयर विल बी पॉजिटिविस्ट. देन हर एक स्टेप को और हर एक मेथोडोलॉजी को और हर एक अप्रोच को जो पॉजिटिविस्ट यूज कर रहे हैं साइंटिफिक मेथड की, नॉन पॉजिटिविस्ट विल बी क्रिटिसाइजिंग दिस. देन हेयर कम्स क्रिटिक फ्रॉम नॉन पॉजिटिविस्ट, राइट? सो हम अभी हम देखने की स्टडी करने की कोशिश करते हैं वेरियस फीचर्स क्या है साइंटिफिक मेथड के, राइट? एंड बाय द एंड ऑफ दिस लेक्चर विल बी एबल टू डिफाइन व्हाट साइंस इज. तो अब हम पढ़ते हैं साइंटिफिक मेथड के बारे में, राइट? सो व्हाट इज साइंटिफिक मेथड? फर्स्ट थिंग we will introduce is scientific method is mostly, not always, is mostly inductive in nature. इससे हमारा क्या मतलब है कि scientific method inductive है. See, inductive approach to scientific methodology का मतलब है that we will be moving from specific टू जनरल. इसका मतलब क्या है, यहां पे जो साइंटिस्ट का और जो सोशल साइंटिस्ट और साइंटिस्ट का जो एम होगा, दैट विल बी टू डेवलप जनरल थियोरीज, राइट? यूनिवर्सल लॉज. सो विल बी मूविंग फ्रॉम स्पेसिफिक, दैट इज विल बी मूविंग फ्रॉम फैक्ट्स, डेटा एंड फिगर्स, एंड विल बी एनालाइजिंग दोज फैक्ट, डेटा एंड फिगर्स, एंड ट्राइंग टू बिल्ड सर्टेन को लिंकेजेस बिटवीन दिस फैक्ट, सर्टेन को रिलेशंस बिटवीन दिस फैक्ट. वी विल ट्राइंग टू फॉर्म find a pattern or how this data can be organized to come a general set of theories or principles or laws, right? So it is inductive in nature, it is moving from specific to general. So that is the generalization is the main concern of the scientific method. Now isme kaise approach karenge. सी, साइंटिफिक मेथड का एक प्रोसेस होता है, ये प्रोसेस और स्टेप बाय स्टेप मेथोडोलॉजी फॉलो करता है साइंटिफिक मेथड, राइट? द फर्स्ट थिंग इज यू हैव टू डिफाइन योर प्रॉब्लम, राइट? यू हैव टू डिफाइन योर प्रॉब्लम एज टू व्हाट इज द फिनोमिनन और व्हाट इज द योर सब्जेक्ट ऑफ स्टडीज. ये कुछ भी हो सकता है, राइट? इट कुड बी एनी थिंग, राइट? फॉर इंस्टेंस कि द थिंग इज, ये क्वेश्चन करने की कोशिश आंसर करेंगे कि देर इज ब्राइटनेस आउटसाइड, राइट? ब्राइटनेस आउटसाइड, तो देन यू विल बी डेवलपिंग कि वट इज द रीजन बिहाइंड दिस ब्राइटनेस. इट कुड बी एनी थिंग, राइट? मे बी देर आर स्ट्रीट लाइट्स आउटसाइड एट नाइट, और मे बी द सन हैज जस्ट कम अप. So you will be developing, you will first defining your problem or your subject of studies, right? क्या पढ़ना चाहेंगे. The second step will be, once you have defined your problem, once you have defined your problem, you will be trying to then review the literature. ठीक है. तो ये जो प्रॉब्लम है और इसको सॉल्व करने के लिए क्या है, आप क्या है, एग्जिस्टिंग थियरीज क्या है,
इस प्रॉब्लम से द पर्टेनिंग टू दिस प्रॉब्लम एग्जिस्टिंग साइंटिफिक लिटरेचर क्या कहती है, इज देयर एनी कनेक्शन जिससे हम इस लिटरेचर की हेल्प करके का यूज़ करके हम क्या इसको स्टडी कर सकते हैं, क्या इसको सॉल्व कर सकते हैं इस प्रॉब्लम को, राइट या फिर हमारा ओन जो एजुकेशनल बैकग्राउंड है, राइट और हमारी जो ओन थिंकिंग है उसके हिसाब से हम क्या है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक पर्टिकुलर सॉल्यूशन दे सकते हैं, राइट सो दिस विल बी कॉल्ड एज हाइपोथेसिस। नाउ व्हाट इज द एग्जैक्ट डेफिनेशन ऑफ हाइपोथेसिस? सी, हाइपोथेसिस इज अ प्रपोज्ड एक्सप्लेनेशन, इट इज अ प्रपोज्ड एक्सप्लेनेशन, राइट यू आर ट्राइंग टू गिव एन एक्सप्लेनेशन और सॉल्यूशन फॉर द प्रॉब्लम दैट यू हैव जस्ट डिफाइंड, इट इज अ प्रपोज्ड एक्सप्लेनेशन, राइट मेड ऑन द बेसिस ऑफ लिमिटेड एविडेंस, लिमिटेड एविडेंस एज अ स्टार्टिंग पॉइंट फॉर फर्दर इन्वेस्टिगेशन। नाउ देयर आर टू टू थ्री कीवर्ड्स ओवर हेयर। फर्स्ट इट इज द एक्सप्लेनेशन दैट यू हैव प्रपोज्ड, राइट ये जो प्रॉब्लम आपने डिफाइन की है और एग्जिस्टिंग लिटरेचर देखी, आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड रहा होगा, आपका खुद का एक थिंकिंग होगी और एक इट देर विल बी सर्टेन एक्सप्लेनेशन एट द बैकड्रॉप ऑफ योर माइंड, राइट और दैट इज अ प्रोडक्ट ऑफ योर एजुकेशनल अपब्रिंगिंग और एजुकेशनल एक्सपीरियंस और द एग्जिस्टिंग लिटरेचर। यू विल गो टू अ लाइब्रेरी एंड रिव्यू एग्जिस्टिंग लिटरेचर एंड देन यू विल ट्राई टू प्रपोज अ सॉल्यूशन। सो इट इज प्रपोज्ड एक्सप्लेनेशन मेड ऑन द बेसिस ऑफ लिमिटेड एविडेंस। See, whatever evidence you have gathered till now is limited in. You have still not tested your hypothesis. Whether your proposed explanation is right or wrong, you have still not tested it. So it is just a starting point for further investigation, right? So aapka third step ho gaya. Now what would be the fourth step? See, fourth step kya hoga aapka? आप क्या करेंगे कि नाउ यू विल टेस्ट दिस हाइपोथेसिस राइट वेदर दिस हाइपोथेसिस इज राइट और रॉन्ग। नाउ हाउ विल यू टेस्ट दिस हाइपोथेसिस? इट विल ओनली इफ यू कलेक्ट फैक्ट्स, डेटा एंड फिगर्स, राइट ठीक है। आप वेरियस आप फील्ड में जाओगे, राइट यू विल गो टू फील्ड एंड यू विल ऑब्जर्व एवरीथिंग। सो वन थिंग इज ऑब्जर्वेशन, राइट नाउ यू आर ट्राइंग टू टेस्ट द हाइपोथेसिस, नाउ यू आर पुटिंग इन हार्ड लेबर, राइट यू आर गैदरिंग फैक्ट्स, डेटा एंड फिगर्स इन ऑर्डर टू सपोर्ट और रिजेक्ट दिस हाइपोथेसिस। नाउ वन इज यू विल बी द ऑब्जर्वेशन, the second thing will be experimentation, ठीक है। now these two processes, ये जो दो processes हैं ये hand ये simultaneously चलते रहेंगे, right ठीक है। for instance कि जब न्यूटन ने देखा कि एप्पल गिरा उसके सिर पे, न्यूटन के सिर पे जो एप्पल गिरा, ही मेड एन ऑब्जर्वेशन कि जो एप्पल गिर रहा है तो जो अर्थ है वो कोई ना कोई इस पे फोर्स लगा रही होगी, तभी तो ये एप्पल नीचे गिर रहा है, राइट सो ही मेड एन ऑब्जर्वेशन। आफ्टर दैट ही वुड हैव द फर्स्ट पॉइंट इज ऑब्जर्वेशन, आफ्टर दैट ही वुड हैव डेवलप्ड एन हाइपोथेसिस, राइट कि इसका रीजन क्या हो सकता है, व्हाई इज दिस एप्पल फॉलिंग डाउन, व्हाट वुड बी द प्राइमरी रीजन बिहाइंड इट, राइट तो ही विल ट्राई टू फॉर्मुलेट एन हाइपोथिसिस
ठीक है, और उस हाइपोथेसिस को ही विल रिपीटेडली चेक, राइट, ऑब्जर्व करेगा चीजों को। अब जैसे एक्सपेरिमेंटेशन करेगा, राइट, ही विल गो टू द फील्ड एंड ही विल और ही विल बी एक्सपेरिमेंटिंग इन अ फील्ड और एनी पर्टिकुलर साइंटिस्ट माइट बी एक्सपेरिमेंटिंग इन अ लेबोरेटरी। ठीक है, अब एक्सपेरिमेंटेशन में क्या होगा, ये जो इवेंट हुआ है ये क्या है, ये इवेंट विल बी रिपीटेड मल्टीपल टाइम्स, दिस इवेंट विल बी रिपीटेड मल्टीपल टाइम्स, रिपीट किया जाएगा ये वाला इवेंट। ठीक है, एक ही इवेंट को आप बार बार रिपीट कर रहे हो, ठीक है, कंट्रोल्ड सेटिंग्स में आपका एक्सपेरिमेंटेशन, दैट इज एक्सपेरिमेंट कर रहे हो आप बार बार उस इवेंट को, क्या, रिपीट कर रहे हो, राइट, और बार बार उसी इवेंट को ऑब्जर्व भी कर रहे हो आप। ठीक है, यू आर रिपीटिंग दैट एक्सपेरिमेंट, यू आर ऑब्जर्विंग इट। वंस आपने इस सारी चीजों को ऑब्जर्व किया और रिपीट किया और एक्सपेरिमेंटेशन किया, तो क्या करोगे आप, यू विल बी कलेक्टिंग फैक्ट्स, डेटा और फिगर्स, राइट, जो भी ये जो इवेंट, ये जो एक्सपेरिमेंटेशन और ऑब्जर्वेशन का रिजल्ट आएगा, राइट, यू विल ट्राई टू टेबुलेट दिस रिजल्ट। ठीक है, सारे रिजल्ट्स को आप टेबुलेट करेंगे, इसमें फैक्ट्स, फिगर्स, डेटा सब कुछ होगा, राइट, ठीक है। अब एक्सपेरिमेंट भी आप कर रहे हो कंट्रोल्ड कंडीशंस में, ठीक है। अब जब न्यूटन ने जब ये बोला होगा कि जो एप्पल गिरा है, ठीक है, नाउ व्हाट ही विल डू इज ये ही विल ब्रिंग इन वेरियस वेरिएबल्स, ठीक है, वेरियस वेरिएबल्स को क्या है ये क्या करेगा, ऑल्टर करेगा, राइट। फॉर एग्जांपल जो मास है, मास है, मान लो एप्पल की जगह कोई हैवी ऑब्जेक्ट गिरा देगा, फिर उस चीज को ऑब्जर्व करेगा और उसको क्या है, टेबुलेट करेगा, फैक्ट्स और फिगर्स को टेबुलेट करेगा, राइट, ठीक है। दूसरी चीज ये कर सकता है कि वो दो मासेस को ले सकता है, एक हैवी और एक आपका लाइटर वेट, और दोनों का गिराएगा, फिर देखिएगा कौन सा जल्दी गिर रहा है, किस पे ज्यादा आपका क्या है, आपका ग्रेविटेशनल फोर्स ज्यादा लग रहा है, राइट, मासिस को वेरी कर सकता है। देन वो ऐसा कर सकता है कि सेम मास ले लेगा, एक को ज्यादा डिस्टेंस से गिरा देगा, एक को कम डिस्टेंस से गिरा देगा, ठीक है। तो अब क्या ये डिस्टेंस वेरी कर रहा है, तो ये क्या है, मल्टीपल वेरिएबल्स को चेंज करेगा, बार बार एक्सपेरिमेंटेशन करेगा, इसका ऑब्जर्वेशन करेगा, और ये जो फैक्ट्स, डेटा और फिगर्स है इनको ये कलेक्ट कर रहा है, ही विल टेबुलेट दिस रिजल्ट, राइट। सो दिस इज द सेकेंड प्रोसेस। नाउ हेयर वन थिंग इज, आप फैक्ट्स, डेटा और फिगर्स को कलेक्ट कर रहे हो, ऑब्जर्वेशन कर रहे हो, तो इसका मतलब यू आर यूजिंग योर सेंसेस, ठीक है। ऑब्जर्वेशन इन्वॉल्व्स द यूज ऑफ सेंसेस लाइक आईज इन ऑर्डर टू ऑब्जर्व एनीथिंग, देन यू कैन ऑल्सो यूज योर ईयर ऑल्सो टू हियर एवरीथिंग, इफ द एक्सपेरिमेंट विल बी पर्टेनिंग टू साउंड वेव्स, देन यू कैन यूज योर ईयर एज वेल। आप क्या है, स्मेल, टेस्ट, टच, वेरियस चीजें यूज कर सकते हो डिफरेंट डिफरेंट डिसिप्लिन्स में। सो थ्रू सेंसेस यू विल बी ऑब्जर्विंग एंड यू विल बी पुटिंग इट टू मल्टीपल एंड रिपीटेड इवेंट्स और उसका क्या एक्सपेरिमेंटेशन, ये दोनों साइड बाय साइड चलते रहेंगे, ठीक है आपके। नाउ फॉर इंस्टेंस, अब ह्यूमन की जो सेंसेस है दैट आर लिमिटेड, तो ह्यूमन क्या है, वेरियस ऑब्जर्वेशन इंस्ट्रूमेंट्स बनाता है इन ऑर्डर टू एनहेंस हिज और हर ऑब्जर्वेशनल पावर, राइट। तो सबसे पहले जब गैलीलियो ने टेलीस्कोप, सिर्फ टेलीस्कोप किसी और ने इन्वेंट किया था, लेकिन इसको मॉडिफाई और यूज किया टेलीस्कोप को सब गैलीलियो ने, उसको एक अफेक्टिव यूज में डाला, राइट। तो गैलीलियो ने थ्रू द यूज ऑफ टेलीस्कोप ही ऑब्जर्व द प्लेनेटरी मोशंस, और उसने फिर कोपरनिकस की थ्योरी को सपोर्ट किया कि थ्रू माय ऑब्जर्वेशन, राइट, थ्रू माय ऑब्जर्वेशन एंड मल्टीपल ऑब्जर्वेशन आई एम चेंजिंग वेरियस वेरिएबल्स, आई एम एबल टू कंक्लूड दैट इट इज नॉट द सन दैट रिवॉल्व्स अराउंड द अर्थ, दैट द इट इज नॉट जियोसेंट्रिक, राइट, रादर इट इज द अर्थ विच रिवॉल्व्स अराउंड द सन, सो आई एम सपोर्टिंग द हीलोसेंट्रिक थियरी ऑफ कोपरनिकस, राइट। सो इट इज अ टूल ऑफ ऑब्जर्वेशन, राइट। सिमिलरली आपने देखा होगा माइक्रोबायोलॉजिस्ट क्या है, माइक्रोस्कोप का यूज करते हैं वेरियस बैक्टीरिया, राइट, वायरसेस, वेरियस क्या है माइक्रोस्कोपिक कल्चर्स को पढ़ते हैं और ऑब्जर्व करते हैं, और क्या है यही सब एक्सपेरिमेंटेशन चलता है, राइट। सिमिलरली आप देखेंगे आज के टाइम पे हम जो है क्लाइमेटोलॉजी में सैटेलाइट इमेजरी का यूज कर रहे हैं,
ठीक है, जब हम रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट्स की बात कर रहे हैं, तो यू आर सेंडिंग दी सैटेलाइट्स इनटू स्पेस. व्हाई आर यू सेंडिंग दी सैटेलाइट्स इनटू स्पेस? इन ऑर्डर टू ऑब्जर्व. यू आर रिमोट सेंसिंग, सो यू आर ऑब्जर्विंग समथिंग, राइट? एंड उससे क्या होगा, डेटा जनरेट होगा, दिस डेटा विल बी जनरेटेड, राइट? ठीक है, देन वो क्या है, वेरियस प्रिडिक्ट कर सकते हैं चीजों को कि वेदर पैटर्न कैसा रहेगा, राइट? ठीक है, ऐसे ही आपने देखा होगा सुनामी को स्टडी करने के लिए इंडियन ओशन में क्या है, वेरियस सेंसर्स लगाए हैं. सेंसर्स और सेंसेस आप कनेक्ट कर रहे हैं, तो ये भी क्या है, जो आपके एनवायरमेंटल कंडीशंस है उसके वेरियस पैरामीटर्स को क्या है, स्कैन करेंगे, सेंस करेंगे और उसको क्या है, डेटा जनरेट करेंगे. यही प्रोसेस चल रहा होगा, राइट? सो मैन क्या है, मैन की जो ऑब्जर्वेशन और एक्सपेरिमेंटेशनल पावर क्या है, रिपीटेडली बढ़ती जा रही है विद द एप्लीकेशन एंड इन्वेंशन ऑफ टेक्नोलॉजिकल प्रोडक्ट्स, राइट? सो दिस विल बी योर फोर्थ स्टेप. नाउ इसमें क्या होगा कि द फिफ्थ स्टेप वुड बी कि आप ये क्या है, यू विल बी एनालाइजिंग दिस डेटा. ठीक है, इस डेटा को एनालाइज करोगे, यू विल ट्राई टू फाइंड पैटर्न इन दिस डेटा. ठीक है, यू विल ट्राई टू ऑर्गेनाइज दिस डेटा. ठीक है, क्या इस डेटा से कुछ ऐसा कुछ पैटर्न निकल के आ रहा है विच इज जस्ट एक्सप्लेनिंग और सपोर्टिंग माई हाइपोथेसिस, राइट? कुछ ऐसा ऑर्गेनाइज करते हैं हम डेटा को, ठीक है, वेरियस चार्ट्स फिगर्स ग्राफ्स. ठीक है, क्या ऐसा करके कोई कोरिलेशन आ रहा है, राइट? कुछ ऐसी लिंकेजेस आ रही हैं, कुछ ऐसा पैटर्न आ रहा है. ठीक है, हेयर यू आर प्रोसेसिंग द डाटा. ठीक है, यू आर ट्राइंग टू बिल्ड और गेट सम पैटर्न्स आउट ऑफ इट. ठीक है, सर्टेन यू आर ट्राइंग टू ऑर्गेनाइज दिस डाटा, यू आर ट्राइंग टू गेट सम सेंस ऑफ दिस डाटा, वेदर दिस डेटा इज पॉइंटिंग टू समथिंग और नॉट, राइट? सो दैट इज, दैट विल बी योर फिफ्थ स्टेप. नाउ हेयर, अब यहां पे क्या होगा कि आइदर योर हाइपोथेसिस विल बी सपोर्टेड और योर हाइपोथेसिस वॉन्ट बी सपोर्टेड, राइट? ठीक है, अगर आपका हाइपोथेसिस सपोर्ट हो रहा है तो इट्स वेल एंड गुड, अगर आपका हाइपोथेसिस सपोर्ट नहीं हो रहा है तो यहां पे क्या है, आप क्या है, ओल्ड हाइपोथेसिस को रिप्लेस कर दोगे एंड यू विल बी जनरेटिंग अ न्यू हाइपोथेसिस. तो न्यू हाइपोथेसिस आएगा, फिर से ये प्रोसेस और साइकिल रिपीट होगी अंटिल एंड अनलेस यू आर एबल टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम. सो हाइपोथेसिस इज नॉट फाइनल इन नेचर, यू विल बी डेवलपिंग मैनी हाइपोथेसिस एज पर दिस डेटा, राइट? सो यू विल ट्राई टू डेवलप मैनी प्रपोज एक्सप्लेनेशन, प्रपोज्ड सोल्यूशन, देन यू विल बी टेस्टिंग दो सोल्यूशन. ठीक है, यू विल बी सीकिंग प्रूफ वेदर दिस सोल्यूशंस और द हाइपोथेसिस दैट आई एम प्रपोजिंग इज करेक्ट और नॉट. सो दिस विल बी साइकिल विल रिपीट इटसेल्फ टिल योर हाइपोथेसिस इज ऑन पॉइंट, टिल योर हाइपोथेसिस स्टैंड्स करेक्ट और स्टैंड्स स्क्रूटनी, राइट? ठीक है, ये जो पैटर्न आया, इसको एनालाइज किया, तो यहां से क्या है, साइंटिस्ट इन्फ्रेंसिस ड्रॉ करेंगे, इन्फ्रेंसिस विल बी ड्रॉन. ठीक है, और यहां से आपकी क्या आएगी, यूनिवर्सल थियरीज का, प्रिंसिपल्स का, और लॉज का फॉर्मुलेशन हो जाएगा, राइट? ठीक है, तो आपने वेरियस थ्योरीज बना ली, लॉज बना लिए, प्रिंसिपल्स बना लिए. फॉर इंस्टेंस, जब वेरियस वेरिएबल्स को, मास, ठीक है, डिस्टेंस को अगर न्यूटन ने वेरी किया होगा, ठीक है, कभी मास को कांस्टेंट रख दिया, डिस्टेंस को वेरी कर लिया, कभी डिस्टेंस को कांस्टेंट कर लिया, मास को वेरी कर लिया, हमने वेरियस एग्जांपल्स पढ़े, तो इस सारे डेटा को क्या है, टैबुलेट करने के बाद एनालाइज किया जाएगा, एक पैटर्न ढूंढा जाएगा, फिर यूनिवर्स थ्योरीज और प्रिंसिपल्स और लॉज को क्या है, डिवाइज किया जाएगा. ठीक है, तो इसमें क्या हम पढ़ेंगे, जब हमने न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशंस पढ़े, फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन, सेकंड लॉ ऑफ मोशन, तो ये क्या देंगे, वेरियस इक्वेशंस देंगे, फोर्स इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन. ठीक है, ग्रेविटेशनल फोर्स जी एम वन एम टू बाई आर स्क्वेयर्स, दीज आर ऑल व्हाट, यूनिवर्सल लॉज और यूनिवर्सल इक्वेशंस. तो ये बोल रहे हैं कि हर बार ये जो मैटर है इस इक्वेशन को फॉलो करेगा, और इस इक्वेशन को यूज करके, ये जो इक्वेशंस का यूज करके हम क्या है,
जो एनवायरमेंट है उसको प्रिडिक्ट कर सकते हैं. एवरी टाइम द फिजिकल मैटर विल बी रिएक्टिंग और मैनिफेस्टिंग देयर बिहेवियर एज पर दीज लॉज दैट दीज साइंटिस्ट हैव डिवाइज्ड, राइट. सिमिलरली आइंस्टाइन केम विद एन इक्वेशन इक्वल टू MC square, right? These are various scientific equations, laws that were given by the scientist in order to determine or predict the behavior of the matter that they are studying, right? ठीक है, तो various universal theories आएंगी, laws आएंगे, right? Now, this is first, second, third, fourth, this is fifth step, this is sixth step. एंड इसके बाद सेवंथ स्टेप आएगा. एक बार एक साइंटिस्ट ने थ्योरी क्या है, थ्योरी का क्या है वो इन्वेंट करी है, थ्योरी की डिस्कवर की है, राइट. उसके बाद क्या होगा, पीयर रिव्यू होगा. ठीक है, वेरियस साइंटिस्ट अक्रॉस द वर्ल्ड विल बी स्क्रूटनाइजिंग दिस थ्योरी. ठीक है, वेदर दिस थ्योरी इज करेक्ट और नॉट, दे विल स्क्रूटनाइज इट. ठीक है, दिस थ्योरी विल बी पुट टू टेस्ट और रिव्यू. ठीक है, वंस कि ये जो एक्सपेरिमेंट रिपीट हुआ, ठीक है, यहां से थ्योरी बनाई, इसने भी वेरियस टाइम्स इसको एक्सपेरिमेंट रिपीट करके देखा होगा कि थ्योरी हमेशा क्या करेक्ट है, इट इज ऑलवेज करेक्ट एंड करेक्टली प्रिडिक्टिंग द बिहेवियर ऑफ द मैटर और द फिनोमिना दैट द साइंटिस्ट इज स्टडिंग. तो वेरियस साइंटिस्ट भी फ्रॉम अक्रॉस द वर्ल्ड, देर हम बोलते हैं ना साइंटिफिक कम्युनिटी, उसका क्या मतलब होता है, ये भी इस थ्योरी को, दे विल पुट दिस थ्योरी टू टेस्ट एंड विल ट्राई टू आइदर डिस्क्रेडिट और ट्राई टू जस्टिफाई दिस थ्योरी, राइट. तो सिमिलर एक्सपेरिमेंटेशन ऑब्जर्वेशंस और ये जो एंटायर इवेंट है, ये मल्टीपल सिचुएशंस में ये साइंटिस्ट भी इसको रिपीट करेंगे. अगर कहीं से भी फॉल्सिटी आ जाती है, इफ दे आर एबल टू प्रूव दैट थ्योरी रॉन्ग, दैट थ्योरी विल बी डिसक्रेडिटेड. लेकिन अगर सभी साइंटिस्ट को सेम रिव्यू और सेम रिजल्ट मिलता है जो ओरिजिनल साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया है, देन दिस थ्योरी विल बी लेजिटिमाइज्ड. ठीक है, लेजिटिमेसी मिल गई उसको एंड इट विल बिकम अ पार्ट ऑफ साइंटिफिक लिटरेचर और थ्योरी. ऐसी करके आपका क्या है, ये वेरियस थ्योरीज को, ये जो हम पढ़ रहे हैं, इनको क्या है, साइंटिफिक कम्युनिटी ने एक्सेप्ट कर लिया है. ठीक है, सो दीज आर द वेरियस स्टेप्स दैट आर इन्वॉल्व्ड इन अ साइंटिफिक प्रोसेस. ठीक है, तो यहां से अगर हम देखेंगे कि जिसको ये मैटर को स्टडी कर रहे हैं, ठीक है, और ईच टाइम क्या है, सेम, अगर आप सेम कंडीशन डाल रहे हो, सेम स्टिमुलाई डाल रहे हो, ठीक है, सेम स्टिमुलाई, सेम कोज, और ईच टाइम द दिस मैटर इज रिएक्टिंग इन एन आइडेंटिकल मैनर, राइट. हर टाइम क्या है आइडेंटिकल मैनर में है, तो ये क्या है, दीज साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स आर रिपीटेटिव, बार बार आप रिपीट कर सकते हो. ठीक है, और ईच टाइम क्या है, ये जो मैटर है सेम बिहेवियर शो करेगा अगर आप सेम स्टिमुलाई दोगे. इसलिए आप बोल सकते हो कि ये जो बिहेवियर ऑफ जो ये जो है, ये क्या प्रिडिक्टेबल बिहेवियर है, स्ट्रक्चर्ड पैटर्न और स्टेबल बिहेवियर है, और हर एक जो पर्टिकुलर स्टिमुलाई और पर्टिकुलर कंडीशन में क्या है, सेम बिहेवियर मैनिफेस्ट करेगा. उसके बेसिस पे ये थ्योरीज आई हैं और ये पीयर रिव्यू हुआ है, राइट. तो अगर आप ये एस्टेब्लिश कर देते हो, ठीक है, बार बार सेम चीज रिपीट हो रही है, इसको क्या बोलते हैं, आपका चैप्टर थर्ड में टर्म है, इसको बोलते हैं रिलायबिलिटी, कि योर एक्सपेरिमेंट और योर थ्योरी इज रिलायबल, क्योंकि हर बार वही क्या है, आपका रिजल्ट जनरेट हो रहा है. ठीक है, नथिंग इज हियर, यहां पे आता है एक कंसेप्ट आपका वैलिडिटी का, वैलिडिटी ऑफ डाटा, वेदर योर डेटा इज करेक्ट और नॉट. आप ऑब्जर्व कर रहे हो, यू माइट हैव ऑब्जर्व्ड इट रॉन्गली. ठीक है, आपने जो डेटा को ऑब्जर्व किया होगा, वही अगर आप रॉन्गली ऑब्जर्व कर रहे हो डेटा को, तो दैट इज, तो आपका डेटा क्या होगा, वैलिड नहीं होगा, दैट इज कॉल्ड द वैलिडिटी ऑफ डेटा, राइट. नाउ वन थिंग हियर टू अंडरस्टैंड इज, यहां पे क्या ऑब्जर्वेशन हो रहा है और एक्सपेरिमेंटेशन हो रहा है. तो एक्चुअल क्या है, दिस इज कॉल्ड, दिस ऑब्जर्वेशन प्लस एक्सपेरिमेंटेशन, दिस इज कॉल्ड एम्पिरिसिज्म. तो साइंस इज इंपीरिकल इन नेचर,
साइंस इज नॉट आर्म चेयर, बैठे बैठे सॉल्यूशंस को इमेजिन नहीं करती है, राइट right? वो फैक्ट्स और डेटा और फिगर्स पे करती है, वो एक्चुअली सेंसेस का यूज करके चीज़ों को ऑब्जर्व करती है. इट एक्चुअली द साइंटिस्ट एक्चुअली गोज टू द फील्ड और द कंट्रोल्ड सेटिंग, राइट, और इसी में जाके वो डेटा जब ढूंढते हैं, दिस इज कॉल्ड इम्पिरिसिज्म, राइट. एंड द साइंस का जो मेन जो है फोकस क्या है, दैट इज फैक्ट्स, डेटाज और फिगर्स, राइट. और चार्ट्स हमने देखा, फिगर्स हमने, इसको क्या है, जो रिजल्ट्स टेबुलेट हुए हैं, तो सिंस इट इज डिपेंडिंग ऑन द क्वांटिफाइड डेटा, ये क्या है, साइंटिफिक मेथड क्या है, क्वांटी, ठीक है, क्वांटिफाइड मेथड्स होते हैं, राइट. तो हम देख लेते हैं कि साइंटिफिक मेथड के करेक्टरिस्टिक्स क्या है, एक बार एक लिस्ट बना लेते हैं जो अभी तक हमने पढ़ा है, राइट. सबसे पहले हमने देखा कि साइंटिफिक मेथड क्या है, इंडक्टिव होता है. सेकंड हमने देखा कि साइंटिफिक मेथड क्या है, इंपीरिकल है, राइट, दैट इज इट इज बेस्ड ऑन ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपेरिमेंटेशन. ठीक है, साइंटिफिक मेथड क्या है, क्वांटिफाइड मेथड है, राइट, इट इज क्वांटिटेटिव मेथड. ठीक है, क्योंकि ये क्वांट्स, फैक्ट्स, डेटास, फिगर्स का यूज करता है, राइट. दीज आर वेरियस करेक्टरिस्टिक्स ऑफ साइंटिफिक मेथड. ठीक, देन साइंटिफिक मेथड इज एनालिटिकल इन नेचर. ठीक है, हमने देखा कि एनालिसिस होता है डेटा का, वेरियस पैटर्न्स और उसमें ढूंढने की कोशिश करते हैं. देन हम देखते हैं कि साइंटिफिक मेथड इन्वॉल्व्स इन्फ्रेंसिस, जो आपने डेटा है उसको एनालाइज किया, उसके बेसिस पे आप क्या है, वेरियस कंक्लूजन्स और थियोरीज ढूंढने की कोशिश करेंगे. देन साइंटिफिक डेटा इन्वॉल्व्स जनरलाइजेशन, एक जनरल थियोरी बनाई जाएगी, राइट, विच विल ट्राई टू एक्सप्लेन ऑल पॉसिबल एस्पेक्ट्स ऑफ रियलिटी. ठीक है, then scientific data also is critical in nature. ठीक है, critical है. scientist क्या है, अपने आप को खुद doubt में रखता है, बार बार अपना hypothesis check करता है, बार बार वो experiments repeat करता है, अपने hypothesis को disprove करने की कोशिश करता है या prove करने की कोशिश करता है, right? so it is quite critical. scientist is self doubting in nature, right? और plus this other scientists also putting this theory to test all across the world. The entire scientific community will be doing this, right? So it is quite critical in nature. Then hum dekh rahe hain ki ye jo theories hain, ye they are put to various experiments, test and repeated like all over the world. So you can say ki that the theory that will be or the information that will be generated through the scientific method will be precise. एग्जैक्ट और एक्यूरेट. ठीक है, राइट. सो दीज आर वेरियस यू कैन से करेक्टरिस्टिक्स ऑफ साइंटिफिक मेथड. दीज करेक्टरिस्टिक्स वी हैव स्टडी टिल नाउ, नाउ विल बी फर्दर डेवलपिंग ऑन दिस. सी, हमने ये देखा कि जो साइंस है उसमें क्या है, जो साइंटिस्ट है He should be value neutrality को follow करना है इसको, या objectivity. ठीक है, a scientist must follow value neutrality and he should be completely objective. ठीक है, he should, मतलब उसका जो खुद का जो moral judgments है, moral और value judgments है, और आइडियोलॉजी है. ठीक है, इट शुड नॉट इन्फ्लुएंस द रिसर्च, इट शुड नॉट इन्फ्लुएंस द रिसर्च. ठीक है, ही शुड बी ड्रिवन बाय फैक्ट्स, राइट, एंड नॉट वैल्यूज. ठीक है,
सी वैल्यूज का क्या मतलब, वैल्यू न्यूट्रैलिटी का क्या मतलब ही, वाई शुड बी एब्सोल्युटली वैल्यू न्यूट्रल. सी वैल्यूज आर समथिंग बाय द टर्म इट्सेल्फ वी कैन थ्रू द यूज ऑफ आवर कॉमन सेंस कैन कम टू अ कंक्लूजन दैट वैल्यूज आर समथिंग विच यू वैल्यू, राइट, विच यू कंसिडर्ड इम्पॉर्टेंट. फॉर इंस्टेंस अमेरिकन वैल्यूज इन पीपल देर दे वैल्यू कैपिटलिज्म, सक्सेस, मटेरियलिज्म, राइट. एंड सिमिलरली इन इंडिया वी यूज टू वैल्यू स्पिरिचुअलिज्म, राइट. सो दोज आर आवर वैल्यूज, द थिंग्स विच वी कंसिडर इम्पॉर्टेंट. सो द थिंग्स विच आर इम्पॉर्टेंट विल बी फॉर्मिंग अवर वर्ल्ड व्यू, राइट. दोज थिंग्स विल बी फॉर्मिंग अवर वर्ल्ड व्यू एंड विल बी एक्टिंग एज अ गाइड टू आवर बिहेवियर, राइट. ठीक है, जिसको हम वैल्यू करेंगे उसी की वही तो आपका हमारे का बिहेवियर को क्या है, शेप करेगा. तो साइंटिस्ट की खुद कोई वैल्यू जजमेंट्स हो सकती हैं, खुद की मॉरल जजमेंट्स होती है. ही माइट टेक अ पर्टिकुलर स्टेंस फॉर एग्जांपल रिलेटेड टू न्यूक्लियर एनर्जी, ही माइट बी कंप्लीटली अगेंस्ट द वेरी यूज ऑफ न्यूक्लियर एनर्जी, बट वाइल कंडक्टिंग एन एक्सपेरिमेंट पर्टेनिंग टू न्यूक्लियर एनर्जी एंड इट्स यूज एंड एप्लीकेशन इन द डिफरेंट फील्ड्स, ही शुड बी absolutely neutral, he should be absolutely objective. His own moral value judgments ideology, his own, he should not be driven by any preconceived notions, theek hai, or ideological bias nahi hona chahiye, theek hai. Rather he should be completely detached, theek hai. तभी ऐसा हो सकता है कि जो एक्सपेरिमेंटेशंस और जो जो ऑब्जर्वेशन होगा दैट विल नॉट बी कलर्ड बाय हिज ओन पर्टिकुलर आइडियोलॉजी, राइट. सो ही व्हेन ही इज कंप्लीटली डिटैच्ड फ्रॉम द रिजल्ट्स, राइट, फ्रॉम हिज ओन आइडियोलॉजी, व्हेन ही इज नॉट हैविंग एनी प्री कंसीव्ड नोशंस और एन आइडियोलॉजिकल बायस, ओनली व्हेन ही इज एब्सोल्युटली न्यूट्रल और ऑब्जेक्टिव इन नेचर, ओनली देन ही कैन बी हिज रिसर्च विल बी मोर एक्यूरेट, राइट. तो he should be absolutely objective, he should be rational, he should not be emotional about the things. So हमने देखा होगा कि साइंटिस्ट क्या होता है, रैशनल, साइंटिफिक टेम्पर, ये सारी चीजें ही तो इंक्लूड करते हैं, ठीक है. वी शुड नॉट ड्रिवन बाय वैल्यूज, वी शुड नॉट बी ड्रिवन बाय आइडियोलॉजी, वी शुड नॉट बी ड्रिवन बाय आवर ओन प्री कंसीव्ड नोशंस और एनी बायस, रादर वी शुड बी एब्सोल्युटली न्यूट्रल, ऑब्जेक्टिव, रैशनल एंड वी शुड ओनली बी गाइडेड बाय द फैक्ट्स, ठीक है. नो सी दिस The scientists say that this is possible in physical sciences, right? Because physical sciences deal with matter. And why would any scientist be having any preconceived notion? Well, this is the argument of the defenders of scientific method. That no scientist have a preconceived notion or a bias relating to the inanimate matter, right? ठीक है. तो ये बोला जाता है, तीसरा ये बोला जाता है कि सीन्स द मैटर दैट द साइंटिस्ट आर स्टडिंग आर नॉन लिविंग और इनएमिनेट, ठीक है. तो अगर हम इसको क्या है, ये जो मैटर है इसको स्टिमुलाई देंगे, ठीक है. तो अगर सेम सेट ऑफ स्टिमुलाई देंगे तो इसका बिहेवियर क्या होगा, ऑर्डरली, हमेशा सेम टाइप पे रिएक्ट करेगा. बिहेवियर इज प्रिडिक्टेबल बिहेवियर इज स्ट्रक्चर्ड द बिहेवियर इज वी कैन से पैटर्न्ड इट दिस बिहेवियर इज अंडर द सेम सेट ऑफ स्टिमुलाई द बिहेवियर विल बी द सेम, राइट, ठीक है. तो जो नॉन, ये जो मैटर है ये पैसिवली रिएक्ट करता है, ठीक है, ठीक है. सिंस ये जो मैटर है इसकी खुद की कोई कॉन्शियसनेस नहीं है, ठीक है, इसका खुद का कोई इंटरनल फीलिंग्स नहीं है, इट इज अ नॉन लिविंग इनएमिनेट मैटर. आप बाहर से कोई भी स्टिमुलाई देंगे इट विल बी रिएक्टिंग एवरी टाइम, एवरी सिंगल पॉसिबल टाइम इन द सेम मैनर. इट विल बी मेयरली रिएक्टिंग टू द एक्सटर्नल स्टिमुलाई, इट विल नॉट बी सेल्फ एक्टिंग, राइट. It will be passively reacting to the external stimuli. ठीक है. Now, since scientist value neutral है और ये जो
ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ये जो सब मैटर है ये भी क्या है, प्रिडिक्टिवली रिएक्ट कर रहा है, तो जो साइंटिस्ट है वो ऑब्जर्वेशन लगा सकता है इस पर, ठीक है, और इस पर क्या है एक्सटर्नल लॉजिक लगा सकता है, ठीक है, यहाँ से वो क्या है एक्सटर्नल लॉजिक लगा सकता है, ठीक है, और इसको स्टडी कर सकता है, ठीक है, और एवरी टाइम इट कैन रिएक्टिंग इन द सेम मैनर, राइट, सो ही कैन ड्राइव सर्टेन कंक्लूजन्स और दोज कंक्लूजन्स वुड बी ट्रू एज पर द साइंटिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू. नाउ सी, वैल्यू न्यूट्रैलिटी पढ़ लिया हमने, ऑब्जेक्टिविटी पढ़ लिया, और कैसे किया ये बिहेवियर को चेक करते हैं, ठीक है. सो अनदर थिंग इज यू कैन ऐड हेयर, इट इज वैल्यू न्यूट्रैलिटी और ऑब्जेक्टिविटी, ठीक है, दिस इज द अनदर फीचर और करैक्टरिस्टिक्स ऑफ साइंटिफिक मेथड. अब एक चीज और देखते हैं, किसी अब हम तीन चीजें पढ़ने की कोशिश करेंगे, देन विल बी डन विद द साइंटिफिक मेथड. वन इज कोरिलेशन, कॉजेशन, मल्टीवेरिएट एनालिसिस, ठीक है, और कंपैरिजन. तो साइंटिफिक मेथड में आप इन चारों को भी इंक्लूड कर सकते हो, राइट, ऑल दिस फीचर्स प्लस दीज, दैट इज ऑल दिस थिंग्स कंबाइंड टुगेदर विल फॉर्म द वेरियस करैक्टरिस्टिक्स बेसिक्स ऑफ एज टू व्हाट साइंटिफिक मेथड इज. हमने प्रोसेस पढ़ लिया, नाउ विल बी डीलिंग विद ऑल दीज, ठीक है, कॉन्सेप्ट्स. सी, कोरिलेशन और मल्टीवेरिएट एनालिसिस पढ़ने से पहले मैं आपको एक जो पीछे का जो कॉन्सेप्ट है उसमें कुछ लिंकेजेस छोड़ गई थी वो बताना चाहूँगा. सी, जब हमने ऑब्जर्वेशन देखा था, राइट, तो हमने देखा था कि ह्यूमन की सेंसेस लिमिटेड है, तो दैट्स व्हाई ही डिस्कवर्ड, ठीक है, पावरफुल ऑब्जर्वेशनल टूल्स लाइक टेलीस्कोप, माइक्रोस्कोप, राइट, सिमिलरली यू कैन से इवन ब्रेन को भी स्टडी करने के लिए वी हैव डेवलप्ड MRI स्कैन्स, राइट, सुनामी को देखने के लिए वी हैव डेवलप्ड वेरियस सेंसर्स, ठीक है, तो मैन इज डेवलपिंग द सुपीरियर ऑब्जर्वेशन टूल्स इन ऑर्डर टू स्टडी एवरी पॉसिबल एस्पेक्ट ऑफ द नेचुरल वर्ल्ड, राइट. जब आप बात करते हो टेलीस्कोप का भी, आप देखिए कि कैसे एडवांसमेंट हुआ है. टेलीस्कोप हमने देखा कि अब फर्दर क्या है, हबल टेलीस्कोप जब आया, हबल टेलीस्कोप जो कि आउटर स्पेस को पड़ेगा, राइट, इट इज सच अ पावरफुल टूल, उसका आप उसका शेयर साइज देखिए और उसकी जो रीच देखिए, ठीक है, तो मैंस ऑब्जर्वेशन इज क्या है, रीचिंग एंड इट इज ब्रेकिंग डाउन वेरियस बैरियर्स और डायमेंशंस दैट आर लिमिटिंग हिज नेचुरल कैपेबिलिटी एंड ही इज डिवाइजिंग वेरियस पावरफुल ऑब्जर्वेशनल टूल्स. सिमिलरली लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर, लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर जो बनाया गया है जो 27 किलोमीटर लॉन्ग है, तो वहां पे क्या है, आप देखिएगा उसका शेयर साइज कितना है, इट इज 27 किलोमीटर लॉन्ग टनल. उसमें क्या है, जो बीम है, जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स है उनको क्या स्पीड ऑफ लाइट पे भेजते हैं, दैट इज एक्सपेरिमेंटेशन अंडर कंट्रोल कंडीशंस, दैट इज इन अ लेबोरेटरी, और दैट इज द लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर, यू कैन से इट इज अ काइंड ऑफ लेबोरेटरी. सो यू आर ऑब्जर्विंग, यू आर सेंडिंग, ठीक है, दोज बीम्स एट द स्पीड ऑफ लाइट एंड दे बीम्स दे क्या है कोलाइड विद ईच अदर, राइट, एंड देन यू आर ट्राइंग टू डिस्कवर हाउ द गॉड पार्टिकल केम इन टू एग्जिस्टेंस. So, man's observational tools with the application and advancement of technology are becoming more and more superior. ठीक है, तो हमने observation देखा. दूसरा हमने देखा कि जब facts, data आया इतना सारा जो generate हो उसको analysis किया. See, initially जो analysis था वो man खुद करता था. For example, कि जब Newton बोलता है कि जो ये जो एंटायर क्रिएशन क्या है, इट इज गॉड्स क्रिएशन, राइट, गॉड इज अ परफेक्ट और प्रिसाइज मैथमेटिशियन. उसने क्या है अपनी वेरियस
थियरी, सिंस इज अ मैथमेटिशियन, उसने वर्ल्ड को एक पर्टिकुलर मैनर में कंस्ट्रक्ट किया है, ठीक है, एंड इफ वी कुड डिस्कवर हिज मैथमेटिकल इक्वेशंस वी वुड बी एबल टू अंडरस्टैंड आवर नेचुरल सेटिंग्स और द वर्ल्ड इन अ बेटर मैनर, राइट? सो दैट इज व्हाट द साइंटिस्ट्स आर ट्राइंग टू डू. जब हमने पढ़ा कि डेटा का एनालिसिस होगा, पैटर्न ढूंढे जाएंगे, तो उसमें हमने क्या देखा कि somehow the human capacity to analyze or to compute these vast sets of data is limited. But right now we are saying that this analysis is being further given a push through the use of, अब क्या आ गया, सुपर कंप्यूटर्स आ गए हैं. Now these super computers can जो उनकी कंप्यूटेशन पावर है दैट इज एक्सट्रीमली लार्ज कंप्यूटेशनल पावर्स, ठीक है, वो क्या मिलियंस ऑफ बाइट्स ऑफ डेटा को क्या है शॉर्ट स्पैन ऑफ सेकंड्स प्रोसेस कर सकते हैं, उसमें पैटर्न और क्या स्ट्रक्चर ढूंढ सकते हैं. तो विद दीज थिंग्स द साइंटिफिक मेथड इज गेटिंग अ फर्दर बूस्ट, राइट? दिस आई वॉज ट्राइंग टू कन्वे टू यू. नाउ वील डील विद कोरिलेशन. कोरिलेशन क्या है, एक इंपॉर्टेंट फीचर है साइंटिफिक मेथड की. सी, कोरिलेशन क्या का क्या मतलब है, इट मींस व्हेन टू और मोर थिंग्स आर फाउंड टुगेदर. ठीक है, दैट इज कोरिलेशन. टू और मोर थिंग्स व्हेन दे आर फाउंड टुगेदर, व्हेन दे आर समहाउ रिलेटेड टू ईच अदर, राइट? दैट इज कोरिलेशन. नाउ वी विल एग्जामिन द स्ट्रेंथ ऑफ रिलेशनशिप बिटवीन देम, वेदर दीज वेरियस थिंग्स और वेरिएबल्स हाउ स्ट्रॉन्गली दे आर रिलेटेड टू ईच अदर, द स्ट्रेंथ ऑफ रिलेशनशिप बिटवीन देम. ठीक है, तो इसमें क्या होगा, दो थिंग होगी और दो वेरिएबल होंगे. वन इज डिपेंडेंट वेरिएबल, एंड द अनदर विल बी इंडिपेंडेंट वेरिएबल. ठीक है, तो इंडिपेंडेंट वेरिएबल क्या है, कॉज होगा डिपेंडेंट वेरिएबल का, राइट? So it will be a cause or it will be a effect. ठीक है, for instance, now let us say कि two things, let us say we say poverty and crime. Generally हम देखेंगे जहां poverty है, आपके GS paper 3 में भी ये है कि poverty and extremism, हाउ पॉवर्टी एंड क्राइम आर रिलेटेड टू ईच अदर. ठीक है, तो दे आर फाउंड टुगेदर इन कोजंक्शन. तो क्या है, वो आपस में रिलेटेड है. ठीक है, तो हाउ स्ट्रांगली आर दे रिलेटेड, क्या इनमें इतना बॉन्ड है और इतनी रिलेशनशिप है, इतने में इतनी स्ट्रांग रिलेशनशिप है दैट द पॉवर्टी कुड बी अ कॉज ऑफ, पॉवर्टी कुड बी अ कॉज ऑफ क्राइम. Here poverty would be an independent variable and it would be causing crime, that is the dependent variable. So it would be cause and this would be effect. ठीक है, तो साइंस का क्या अनदर क्या है, causation. ठीक है, और cause and effect, ये अनदर इंपॉर्टेंट फीचर है साइंटिफिक मेथड की. हमेशा देर इज cause होगा और effect होगा. जो हमने देखा stimuli, वो क्या है, it's a cause. उसका इफेक्ट क्या है, दैट मैटर विल बी रिएक्टिंग इन अ पर्टिकुलर और सर्टेन और प्रिडिक्टेबल वे, राइट? सो सिमिलरली कॉज एंड इफेक्ट, H2 एंड O2 अंडर सर्टेन सेट ऑफ कंडीशन विल ऑलवेज गिव यू वाटर. ठीक है, इट विल ऑलवेज होल्ड ट्रू नो मैटर बट. ठीक है, इफ देर आर सर्टेन कंडीशंस विच इज फेवरेबल, तो हमेशा हर एक एनवायरमेंट में अगर सेम सेट ऑफ कंडीशंस रिपीट करेंगे तो एवरीवेयर दिस विल बी द कॉज और दिस विल बी द अफेक्ट. सो दीज आर क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल एंड दिस इज डिपेंडेंट वेरिएबल. सो व्हेन दीज, ये जो वेरिएबल्स हैं, ये थिंग्स हैं,
अगर ये आपस में मिलती हैं, दीज आर फाउंड टूगेदर, दे आर को रिलेटेड विद ईच अदर, राइट। अगर को रिलेशन स्ट्रांग है, अगर को रिलेशन स्ट्रांग है, देन वन कुड बी द कोज एंड अनदर कुड बी द अफेक्ट, राइट। सिमिलरली आप देखेंगे अनएम्प्लॉयमेंट इज ऑल्सो रिलेटेड टू क्राइम, तो ये भी अनएम्प्लॉयमेंट जहां होता है वह क्राइम ज्यादा होता है, आप देखिएगा हमेशा एनालाइज कीजिएगा। तो दीज थिंग्स, टू थिंग्स आर फाउंड टुगेदर, सो वी कैन से द अनएम्प्लॉयमेंट इज द कोज एंड द क्राइम इज द अफेक्ट ऑफ इट, राइट। सिमिलरली स्मोकिंग और लंग कैंसर आर फाउंड टुगेदर, दे आर रिलेटेड टू ईच अदर। नाउ स्मोकिंग इज द कोज एंड लंग कैंसर कुड बी द अफेक्ट। लेकिन कुछ ऐसे रिलेशंस होते हैं, ठीक है, कुछ ऐसे रिलेशंस होते हैं जिनको हम बोलते हैं स्पूरियस कोरिलेशंस। ठीक है, वो दो इवेंट्स, दो थिंग्स और दो वेरिएबल्स साथ में तो मिलेंगे, लेकिन वन माइट नॉट बी कॉजिंग और वन माइट नॉट बी अ कॉजेशन फॉर द अदर, राइट। दे उनके बीच में रिलेशनशिप स्ट्रांग नहीं होगी या बिल्कुल ही एग्जिस्ट नहीं करेगी, लेकिन उसके बावजूद भी क्या करते हैं कि अगर वो साथ साथ मिलते हैं तो जो साइंटिस्ट है समटाइम्स उनको क्या है वो साइंटिस्ट कुड सम हाउ क्या है मिसकंसीव कर जाता है उस चीज़ को और क्या है वो बोल देता है कि वन इज द कॉज एंड अदर इज द अफेक्ट। तो दैट इज अ स्पूरियस कोरिलेशन, दैट इज अ फॉल्स कोरिलेशन, ठीक है। तो इसको एलिमिनेट करने के लिए जो साइंटिफिक मेथड है बोला गया दैट इज मल्टीवेरिएट एनालिसिस। साइंटिफिक मेथड क्या करता है, मल्टीवेरिएट एनालिसिस भी करता है। नाउ व्हाट इज मल्टीवेरिएट एनालिसिस, सी मल्टी वेरिएबल, ठीक है। तो जब कोरिलेशन होगा, मल्टीपल वेरिएबल्स का कोरिलेशन होगा और कॉज और इफेक्ट होगा, ठीक है, तो क्या मल्टीपल वेरिएबल्स इन्वॉल्व होंगे, तो ये जो मल्टीपल इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स हैं दे विल बी कॉजिंग द डिपेंडेंट वेरिएबल, राइट। जब हमने बात किया फोर्स ऑफ ग्रेविटी की, जी एम वन एम टू बाई आर स्क्वेयर, तो इसमें क्या थे मास वन और मास टू, मतलब मास ऑफ अर्थ, मास जिस अर्थ का मास, और क्या जो ऑब्जेक्ट ड्रॉप कर रहे हैं, जो ऑब्जेक्ट को ड्रॉप किया गया है उसको, उसका मास, तो मास वो एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं, राइट। और उनके बीच में डिस्टेंस कितना होगा, जितना ज़्यादा डिस्टेंस होगा उतना कम फोर्स होगा, जितना ज़्यादा डिस्टेंस होगा उतना जितना ज़्यादा डिस्टेंस होगा कम फोर्स होगा, कम डिस्टेंस होगा तो ज़्यादा फोर्स होगा, राइट। तो क्या है, दीज आर वेरियस वेरिएबल्स, एम वन एम टू, डिस्टेंस बिटवीन द बॉडीज, इनके बीच में क्या ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है, दीज आर मल्टीपल वेरिएबल्स, सिमिलरली फोर्स, ठीक है। नाउ इस कंक्लूजन पे जो पहुंचा आपका न्यूटन, वो क्या है, इस प्रोसेस के थ्रू मल्टीवेरिएट एनालिसिस लगाया होगा, कोरिलेशन देखें कॉजल लिंकिंग्स, और जो फॉल्स कोरिलेशन होगा उसको एलिमिनेट किया होगा। इट माइट हैव बीन पॉसिबल, जब उसने हाइपोथेसिस अपना कंस्ट्रक्ट किया होगा, उसने कोई ऐसा वेरिएबल इंक्लूड किया होगा कि दैट वुड हैव बीन अ फॉल्स वेरिएबल, ऐसा लगा होगा कि उसको कि फोर्स ऑफ ग्रेविटी क्या है कहीं ना कहीं रिलेटेड है उससे, लेकिन वो एक्चुअल कोजेशन नहीं होगा। मान लो फॉर एग्जांपल कुछ भी एक्स वाई जेड वेरिएबल हो गया, तो इसको एलिमिनेट कैसे किया जाएगा, ठीक है। तो एक तो इससे क्या मल्टीवेरिएट एनालिसिस क्या होगा, हम क्या है हर एक वेरिएबल को क्या है, एक वेरिएबल को, वन इंडिपेंडेंट वेरिएबल को क्या है चेंज करेंगे, वन इंडिपेंडेंट वेरिएबल क्या, ठीक है, इसको चेंज करेंगे और इसको वेरी करेंगे, बाकी सबको क्या है रेस्ट को क्या है हम कॉन्स्टेंट रखेंगे। तो इससे क्या करेंगे, हम आइसोलेट कर सकते हैं ना कि इस वेरिए इंडिपेंडेंट, सिंस दीज आर कॉन्स्टेंट वी कैन आइसोलेट द अफेक्ट, आइसोलेट द अफेक्ट of this independent variable on the dependent variable of this cause on the effect, right? अगर ये पता चलता है कि बाकी सारे चेंज नहीं हो रहे हैं, अगर आप सबको एक साथ मिला के देखेंगे तो आप ये फॉल्स कोरिलेशन बना सकते हैं कि सिंस दिस टू आर फाउंड टुगेदर दे आर कॉजेशन कॉजली रिलेटेड विद ईच अदर, वहाँ पे कोरिलेशन होगा। लेकिन इट माइट बी पॉसिबल कि वो वेरिएबल जो है वो कॉजेशन नहीं कर रहा होगा, जो बाकी जो वेरिएबल्स हैं जो साथ में पाए गए हैं
वो उसको डिपेंडेंट वेरिएबल को कॉज कर रहा होगा। तो इसको अफेक्ट को आइसोलेट करने के लिए क्या है, जो रेस्ट ऑफ द वेरिएबल्स है, ठीक है, मान लो M2 और R को कांस्टेंट रखा जाएगा, खाली इसको चेंज किया जाएगा और दिस एक्स वाई जेड विल बी चेंज और दिस ऑल विल बी कैप्ट कांस्टेंट। तो इससे क्या होगा, इसका अफेक्ट पता चल जाएगा कि क्या हो रहा है वेरिएबल पे, ठीक है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल में। तो हम क्या करेंगे, सी एफ क्या है, डिपेंडेंट वेरिएबल है और दीज आर वेरियस इंडिपेंडेंट वेरिएबल एम वन एम टू आर, और से आपने ये देखा कि एक्स वाई जेड भी आपस में इनके साथ कोरिलेटेड है। तो आप अगर जब इन सबको कॉन्स्टेंट रख दोगे और इसको वेरी करोगे और इसका इम्पैक्ट देखोगे डिपेंडेंट वेरिएबल पे क्या है, तो आपको पता लगेगा कि इसका कोई इम्पैक्ट नहीं है, इट इज़ नॉट अ कॉजेशन ऑफ इट, इट इज़ अ स्पूरियस कोरिलेशन, राइट। तो इसके अफेक्ट को आइसोलेट करके हम क्या है, स्पूरियस कोरिलेशन को रिमूव कर सकते हैं, दैट इज मल्टीवेरिएट एनालिसिस, राइट। इससे क्या होगा, हर एक जो वेरिएबल है उसकी स्ट्रेंथ भी पता चलेगी, रिलेशनशिप क्या है, कितना स्ट्रांग है। क्या ऐसा हो सकता है कि एक वेरिएबल इसमें ज़्यादा चेंज करे, एक वेरिएबल इसमें कम चेंज करे, ठीक है, उसका स्ट्रेंथ क्या होगा, उसका इन्फ्लुएंस क्या होगा वेरिएबल का। फॉर इंस्टेंस यहाँ पे जो आर है, जो डिस्टेंस है, वो क्या है, उसका ट्वाइस इम्पैक्ट है, राइट, फोर्स पे, इनका खाली सिंगल इम्पैक्ट है फोर्स पे। तो ये भी पता चलेगा, अगर इनको कांस्टेंट रख देते हैं, इसको वेरी कर देते हैं, तो इससे क्या है, जब इसको टेबुलेट करेंगे रिजल्ट को, आर को चेंज करें तो फोर्स कैसे चेंज हो रहा है, तो आप देखेंगे कि जो इम्पैक्ट है वो ज़्यादा होगा, दैट इज द मल्टी वेरिएट एनालिसिस, ठीक है। नाउ लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड कि व्हाट आर द पॉसिबल एग्जाम्पल्स ऑफ स्पूरियस कोरिलेशन, राइट। फॉर इंस्टेंस कॉजेशन और इफेक्ट देखते हैं, मार्क्स, कार्ल मार्क्स क्या बोलता है, सबसे पहले देखते हैं कि वेबर बोलता है कि प्रोटेस्टेंटिज्म जो है, प्रोटेस्टेंट जो इथिक्स है, दैट इज आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, कॉज है, और द अफेक्ट वुड बी द कैपिटलिज्म, राइज ऑफ कैपिटलिस्ट स्पिरिट, सो दैट वुज बी द अफेक्ट, और आपका क्या होगा, दैट इज डिपेंडेंट वेरिएबल। लेकिन देखो इसको कैसे आपका वेबर बोलता है ये, और मार्क्स क्या है, इस थ्योरी को क्या है, रिवर्स कर देता है, टोपल डाउन कर देता है। मार्क्स बोलता है रादर कैपिटलिज्म आया था पहले, ठीक है, जो मोड ऑफ प्रोडक्शन है, जो बेस ऑफ प्रोडक्शन हम पढ़ेंगे जब मार्क्स के बारे में पढ़ेंगे, वो पहले चेंज हुआ था, और जो उसको सपोर्ट करने के लिए जो सुपर स्ट्रक्चर है, सुपर स्ट्रक्चर में वेरियस इंस्टीट्यूशंस लाइक करते हैं रिलीजन, राइट। तो रिलीजन क्या है, इस कैपिटलिज्म को सपोर्ट करने के लिए आपका प्रोटेस्टेंटिज्म में राइज हुआ था। तो ये इसका कॉज है, ये इसका इफेक्ट है, विच वन इज ट्रू, राइट, वी डोंट नो, डिफरेंट थ्योरीज गिवन बाय डिफरेंट सोशियोलॉजिस्ट, राइट। तो स्पूरियस कोरिलेशन हो सकता है, तो उसको एलिमिनेट करना साइंटिफिक रिसर्च से बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। सिमिलरली एग्जांपल्स ऑफ स्पूरियस कोरिलेशन आपके कॉमन डे टू डे लाइफ में एग्जांपल्स देखते हैं। फॉर एग्जांपल समटाइम्स हम कहते हैं कि कोरिलेशन कि आप किसी दो एक लड़के लड़की को साथ में देखेंगे, यू विल व्हेन यू विल ऑलवेज कंटिन्यूअसली सी अ बॉय एंड गर्ल टुगेदर, यू विल ट्राई टू डिड्यूस दैट दे आर सर्टेनली एंगेज इन अ रोमांटिक रिलेशनशिप, राइट, कुछ चक्कर चल रहा है उनका, और इट माइट बी पॉसिबल, ये भी हो सकता है कि बोथ ऑफ दीज आर बेस्ट फ्रेंड्स, राइट, दैट इज वाई दे आर टुगेदर, राइट, ठीक है। अब फिर कुछ बोलेंगे कुछ अच्छे लड़का लड़की दोस्त नहीं हो सकते। सो वट इज दिस, दिस इज डेवलपिंग अ स्पूरियस कोरिलेशन। तो साइंटिस्ट क्या बोलेगा, लेट्स पुट दिस टू टेस्ट, लेट्स ऑब्जर्व देयर बिहेवियर, राइट, इंपीरिसिज्म लेके आते हैं। सो क्या है, वो उसको थ्योरी को टेस्ट करेगा, राइट। सो दीज स्पूरियस कोरिलेशंस हमेशा आते रहते हैं। सिमिलरली आपका स्पूरियस कोरिलेशन क्या होता है, लेट्स से विराट कोहली गॉट मैरिड, राइट, एंड व्हेन ही गॉट मैरिड Certainly after that his relative performance, ठीक है, during the cricket matches the performance dropped. Now the people, some people or the lot of people, they started developing a spurious correlation कि since he got married to Anushka and now she is a jinx, ठीक है, मनहूस है, कुछ लोगों ने यह भी बोला है, इतने critical और strong words use किए, और so this is what, this is an example of spurious correlation, right? Similarly, मैं इसलिए आपको स्पूरियस कोरिलेशंस के एग्जांपल दे रहा हूँ क्यों, बिकॉज दीज कुड बी वेरी डेंजरस व्हेन इट कम्स टू सोसाइटी, डेवलपमेंट ऑफ स्पूरियस कोरिलेशंस।
ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर टू और प्रायर टू वर्ल्ड वॉर टू इन द 1930s जर्मनी देर वॉज अ स्ट्रॉन्ग प्रोपेगेंडा, ठीक है, एक आइडियोलॉजी बनाने की कोशिश की गई, एक स्टीरियोटाइप बनाने की कोशिश किया गया, एक ऐसे वे में पोर्ट्रे किया गया जूज को कि जूज आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द वेरियस प्रॉब्लम्स दैट द जर्मनी इज फेसिंग. तो सी दिस इज द स्पूरियस कोरिलेशन, यू आर डेवलपिंग अ स्टीरियोटाइप, यू आर प्रोपेगेंडा थ्रू द यूज ऑफ प्रोपेगेंडा, ठीक है, यू आर डेवलपिंग सर्टेन परसेप्शन इन द माइंड्स ऑफ द मैसेज अगेंस्ट अ पर्टिकुलर कम्युनिटी. और उसका इंपैक्ट देखिए आपका, सेकेंड वर्ल्ड वॉर, कंसंट्रेशन कैंप्स, सो मच वायलेंस. सिमिलरली इन द करेंट टाइम्स, राइट, इन द करेंट टाइम्स फॉर इंस्टेंस देर इज अ टर्मिनोलॉजी दैट इज इस्लामिक टेररिज्म. इस्लामिक टेररिज्म, यू कुड फाइंड दिस टर्मिनोलॉजी रिपीटेड इन वेरियस जर्नल्स आर्टिकल्स, राइट, एंड द अनदर टर्मिनोलॉजी इज इस्लामोफोबिया, राइट. नाउ द थिंग इज इस्लामिक टेररिज्म इट्स अ टर्म, उसको हम बोल सकते हैं कि जनरलाइजेशन कोशिश करने की कोशिश की जा रही है, स्टीरियोटाइप बनाने की कोशिश किया जा रहा है, राइट, कि द मेंबर्स ऑफ द पर्टिकुलर कम्युनिटी आर कमिटिंग टेररिस्ट एक्ट्स. लेकिन इट माइट बी पॉसिबल कि उनके खिलाफ इस्लामोफोबिया है बहुत ज़्यादा, और इट माइट बी देयर रिएक्शन टू इट, राइट. तो रिलेशन क्या है, दिस इज स्पूरियस कोरिलेशन, राइट. सिमिलरली इट माइट बी पॉसिबल दैट द इंटरवेंशन ऑफ अमेरिका, राइट, इन द मिडल ईस्ट कंट्रीज, अफगानिस्तान, इराक, एंड द देयर रिएक्शन टू दिस काइंड ऑफ इनजस्टिस और सफरिंग्स might be the cause of the rise of Islamic terrorism. So which is cause and which is effect, that we have to see, right. Another example of spurious correlation is the continuous propaganda or ideology that is being spread on the social media or the internet. Complete falsified things, perceptions are being developed, political behavior is being manipulated by putting certain things together, by developing a correlation between them. ठीक है, तो one of the recent Nobel Prize winners, Peace Prize winners, she is a journalist from Philippines. तो she wrote against the government and she wrote a wonderful series of articles called Weaponizing the Internet, right? तो उसमें भी यही बोलने की कोशिश की जा रही है कि लोग facts पे ध्यान नहीं देते, जो perceptions और ideology और propaganda create किया जाता है society में, right? वो है परसेप्शंस, स्पूरियस कोरिलेशन फैक्ट्स और डेटा पे, उसको क्या है लोगों का, दैट इज व्हाई इन अवर कॉन्स्टिट्यूशन व्हाई इट इज रिटन दैट वी शुड डेवलप साइंटिफिक टेंपर. साइंटिफिक टेंपर डाल इनकल्केट करने की क्या जरूरत है, इन ऑर्डर टू कैलकुल सी दीज थिंग्स हैव बीन इंक्लूडेड with certain things in mind. These are right, quite after thorough analysis and deliberation, these things are included in our constitution. It is very precise to be exact, right? So scientific temper, because logon mein scientific temper nahi bolega to kya superstitions, propaganda, they can take hold on the among the masses, aur uska kya hai effect kya honge, bahut hi bure honge, theek hai. Similarly aapka spurious correlation ka ek important example और क्या हो सकता है, सी कास्ट की जब हम बात करते हैं, दैट इज ऑल्सो अ काइंड ऑफ स्पूरियस कोरिलेशन दैट वॉज डेवलप्ड इन द एंशियंट टाइम्स. अ सर्टेन आइडियोलॉजी और जस्टिफिकेशन इज गिवन कि सिंस पर्टिकुलर कास्ट आर इन्वॉल्व इन डिग्रेडिंग मिनियल ऑक्यूपेशंस, राइट, ठीक है, एंड सिंस दे आर बोर्न फ्रॉम द फीट ऑफ द सुप्रीम क्रिएटर, they are at the bottom rungs of the society, so they are polluted, like, to cause or effect polluted honge, right, since they are polluted aur uska fir further effect kya hoga, untouchability. So this is a spurious correlation. Rather the correlation could have been you deliberately invented an ideology to oppress, marginalize, or to put certain sections of the society at the bottom in a constituent in a continuous kya stratified manner, right. So these are various spurious correlations that we found. ठीक है, तो scientific temper होना इसलिए बहुत जरूरी है in order to counter these spurious correlation or causal analysis. ठीक, now once we have studied all this,
We have studied correlation, multivariate variate analysis, causation and effect. See, यहाँ पे क्या कर रहे थे हम, बाकी सबको वेरिएबल्स को कॉन्स्टेंट रख रहे हैं, जब एक को क्या है वेरी कर रहे हैं, राइट? जब एक को हम वेरी कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या, हम कंपेरिजन्स कर रहे हैं, राइट? इसको वेरी कर लिया, इसके रिजल्ट जनरेट कर दिए, फिर बाकी सबको कॉन्स्टेंट रख दिया, इसको वेरी, इसके रिजल्ट, फिर आपस में सारे रिजल्ट को क्या कंपेयर कर रहे हैं. तो कंपेरेटिव मैथड इज ऑल्सो है पार्ट ऑफ साइंटिफिक मैथड, कंपेरिजन्स. तो ये सारी की सारी फीचर्स है साइंटिफिक मैथड की, राइट? नाउ हमने साइंटिफिक मैथड पढ़ लिया, हमने जान लिया क्या होता है. नाउ विल बी एबल टू डिफाइन वट साइंस इज, राइट? सी, वट इज साइंस? ठीक है, साइंस इज, हमने देखा, इट मीन्स एक्विजिशन ऑफ नॉलेज. साइंस इज द एक्विजिशन ऑफ नॉलेज, राइट? हाउ दिस नॉलेज इज एक्वायर्ड? इन अ सिस्टमैटिक मैनर. ठीक है, इन अ सिस्टमैटिक मैनर, सिस्टमैटिक थ्रू द यूज ऑफ साइंटिफिक मैथड्स मैथड्स ऑफ कंटिन्यूअस, राइट, ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपेरिमेंटेशन ठीक है, टू डेवलप अ सेट ऑफ जनरल थियरीज, प्रिंसिपल्स और लॉज ऑफ नेचर, राइट? सो साइंटिफिक मेथड में हमने ये सारा पढ़ा. सो दिस इज द डेफिनेशन ऑफ साइंस. नाउ साइंस का डेफिनेशन पढ़ लिया, टाइप्स भी देख लिया था हमने, फिजिकल और सोशल साइंसेज, राइट? फिजिकल और सोशल साइंसेज. नाउ कैरेक्टरिस्टिक्स, व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साइंस? सी, ऑलरेडी हमने साइंटिफिक मेथड में पढ़ा, दोज विल बी द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साइंस. साइंस इज इंपीरिकल इन नेचर, साइंस इज फैक्ट बेस्ड, ठीक है, साइंस इज कंटिन्यूअसली, यू कुड से इवॉल्विंग, चेंजिंग एंड continuously evolving, changing and self-correcting in nature, right? एक set of theories आ गई, एक time पे criticize किया सबने, peer review किया, critical review किया, उसके बाद हमने देखा कि ये theory establish हो जाती है, लेकिन after a certain point of time there might be a certain scientist who will come and will reject or falsify this theory, right? So इस theory का use करके falsify करके a certain new information or new theories will be developed. So science is continuously on the path of precision, right? Exact precision to study a particular thing. It is continuously improving, continuously changing, or continuously self-correcting to reach to a particular an exact level of precision, right? Empirical, fact-based, right? Objective in nature, science is objective in nature, right? ठीक है. So these are the various characteristics of science, you could say, right? Now, see, एक चीज पढ़ने की कोशिश करते हैं. What are the goals of science? ठीक है, हमने देखा कि साइंस के क्या गोल्स है. साइंटिफिक मेथड में हमने कुछ कुछ उसको कवर किया. The one is understanding. ठीक है, understanding of natural phenomenon.
ठीक, नेचुरल फिनोमिनन, सोशल फिनोमिनन, वट एवर, इन वट एवर कैटेगरी ऑफ साइंस विल ट्राई टू स्टडी, दैट इज द अंडरस्टैंडिंग ऑफ वेरियस सब्जेक्ट मैटर और फिनोमिनन. ठीक है, न्यूटन ने क्या बोला कि जो क्रिएशन किया गया अर्थ का, राइट, पूरे यूनिवर्स का, इट इज क्रिएटेड बाय एन प्रिसाइज मैथमेटिशियन, द सुप्रीम क्रिएटर, राइट. सो आवर आवर गोल इज टू डिस्कवर दीज नेचुरल थियरीज, दीज नेचुरल लॉज, बिकॉज एवरीथिंग इज सो ब्यूटिफुली डिजाइंड बाय दिस सुप्रीम क्रिएटर. ठीक है, देर आर सर्टेन कैलकुलेशंस और ही इज अ प्रिसाइज मैथमेटिशियन. आवर गोल इज टू अंडरस्टैंड और डिकोड और डिक्रिप्ट और डिस्कवर दीज मैथमेटिकल इक्वेशन. सो अंडरस्टैंडिंग ऑफ आवर नेचुरल सराउंडिंग्स और सोशल सराउंडिंग्स इफ यू आर एंगेज इन सोशल साइंसेज. देन वंस यू हैव अंडरस्टूड, देन द सेकेंड इज प्रिडिक्शन. ठीक है, इट इज मूविंग फ्रॉम अंडरस्टैंडिंग टू प्रिडिक्शन. प्रिडिक्ट करना बिहेवियर को, आपने अंडरस्टैंड कर लिया, एक थ्योरी दे दी, ठीक है, एक यूनिवर्सल लॉ दे दिया, और आपने क्या प्रिडिक्ट कर रहे हो बिहेवियर को, कि ऑलवेज इन दिस पर्टिकुलर कंडीशंस दिस मैटर और दिस थिंग विल बी मैनिफेस्टिंग अ पर्टिकुलर बिहेवियर एंड दिस बिहेवियर विल बी रिपीटेटिव एंड एग्जैक्ट एवरी टाइम, राइट. सो यू आर एंगेज इन प्रिडिक्शन, फॉर इंस्टेंस. एंड थर्ड थिंग, अब कुछ साइंटिस्ट इस पर एग्री करते हैं, कुछ नहीं करते, थस कुछ होता है कि फाइनल इज टू कंट्रोल, कंट्रोल दिस थिंग, कंट्रोल द फिनोमिनन, राइट, नेचुरल फिनोमिनन. फॉर इंस्टेंस, आप अर्थक्वेक्स के बारे में पढ़ते हो ज्योग्राफी में, राइट, फ्लड्स, साइक्लोन्स के बारे में पढ़ते हो. नाउ आपने वेरियस सारा मैकेनिज्म देख लिया कि अर्थक्वेक कैसे राइज करता है, प्राइमरी वेव्स, सेकेंडरी वेव्स, राइट, दोज रेली वेव्स, राइट. So you have understood the mechanism, you have developed instruments, observation, seismograph in order to understand the earthquake completely. So the science has attained its first goal. Now are we still able to predict the earthquakes at the exact point of time? Because if we're able to predict the earthquakes, right, so we will be able to save many countless lives. ठीक है, तो similarly cyclones को हमने देख लिया था, understand कैसे rise करते हैं, prediction भी होने लगा. आपने देखा होगा कि Bay of Bengal में से जब cyclones, जब आपके tropical cyclones rise करते हैं, तो उनकी क्या direction, क्या trajectory होगी, जो जो आपके जो क्लाइमेटोलिस्ट और जोग्राफर्स, दे आर एबल टू डिटरमाइन इट विद इन अ प्रिसाइज मैनर, राइट. सो प्रिडिक्शन भी कर सकते हैं, तो यहाँ से लाइव्स भी सेव कर सकते हैं. नाउ द अल्टीमेट एम ऑफ साइंस, अकॉर्डिंग टू सम साइंटिस्ट देर इज अ डिसएग्रीमेंट वेदर दिस इज द एम ऑफ साइंस, और यहाँ पे क्या साइंस के इथिकल इश्यूज आने स्टार्ट हो जाते हैं, दैट इज द कंट्रोल. जो सृष्टि को भगवान ने बनाया उसको कंट्रोल किया जाए, ठीक है. कंट्रोल इज इफ यू आर एबल टू प्रिडिक्ट द अर्थक्वेक्स, you would be able to control them. What if then we could develop a certain technology in which we could completely eliminate the occurrences of earthquakes, we could completely eliminate cyclones, right? So that is the control, right? So is science do through science man is trying to control, man is trying to alter the nature, ठीक है. This is called the superiority of science, ठीक है. Is man becoming or scientist are the new gods? That is another point of debate. For instance, आप देखोगे genetic engineering, स्टेम सेल्स टेक्नोलॉजी. नाउ अब क्या है, हम क्या है, ह्यूमन, जो नेचुरल प्रोसेस ऑफ इवोल्यूशन हुआ, राइट, नेचुरल बर्थ जैसे होता है, जो नेचर ने जैसे प्रिस्क्राइब किया, जैसे नेचर में ऑटोमेटिकली होता है, वी आर इंटरफेयरिंग इन दैट प्रोसेस थ्रू जेनेटिक इंजीनियरिंग. वट आर द जीएम क्रॉप्स, जीएम क्रॉप्स इज एन आउटकम इन विच हाउ मैन इज ट्राइंग टू डिक्टेट द नेचर, राइट, ट्राइंग टू ब्रीड, टू डेवलप सुपीरियर क्रॉप्स that are not natural but are created by man, right? So the what could be the possible effects of man's control over nature or the division of these crops, there is a debate over it. GM trials, like genetic engineering appraisal committee bhi hai,
तो आज के टाइम पे यही डिबेट हो रही है एनवायरमेंटलिस्ट के बीच में और साइंटिस्ट के बीच में कि एनवायरमेंटलिस्ट बोल रहे हैं कि दीज कुड हैव मल्टीपल कॉन्सिक्वेंसेज ऑन द हेल्थ एंड एनवायरमेंट, हाउ व्हाई मैन इज ट्राइंग टू कंट्रोल नेचर थ्रू साइंस। सिमिलरली क्लोनिंग टू बेबीज, डिजाइनर बेबीज का प्रोडक्शन हुआ था चाइना में, बनाए गए थे एंड दीज आर थ्रू नो नॉट नेचुरल प्रोसेसेस, राइट। और फिर ये काफ़ी इथिकली क्रिटिसाइज किया गया था, व्हाट इज द स्टेटस ऑफ दोज डिजाइनर बेबीज इज स्टिल नॉट कंट्रोल। यू आर ट्राइंग टू अल्टर द स्टेटस ऑफ नेचर, यू आर ट्राइंग टू कंट्रोल एंड डोमिनेट ओवर नेचर। दैट इज वाई साइंस, विद द राइज ऑफ साइंस द रिलीजन authority of religion has gone down to a certain level, certainly in the developed western societies, right? Cloning or could is the, scientists are also looking at a way in which they are prolong the youth to minimize the aging process. That is against the nature, right? Similarly, could we avoid death? Could man win over death? This is again see, these are various ethical debates when it comes to science. Could man win over death? There are certain studies in which they are trying to, because heart is basically works on electrical impulses, right? So you have might have heard the concept of this artificial heart or the pacemaker. ठीक है, pacemaker is supports the natural heart. What if it is possible कि ये जो pumping है, because according to scientist heart is a machine, right? According to biologist it is a machine. तो ये जो pumping है इसको कैसे continuous रख सकें, साथ के साथ अगर हम aging को भी control करते हैं, man could definitely, as per scientist, in future environments or in future scenarios he might completely able to avoid death. So that is the aggression of science, that is the aggression of man in which man is trying to control the nature, right? Another करैक्टरिस्टिक ऑफ साइंस और साइंटिफिक मैथड, दोनों का मैं बता देता हूँ, दैट इज यूनिटी ऑफ मैथड। दिस विल बी आवर लास्ट कंसेप्ट, इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल बी स्टडिंग द क्रिटिक ऑफ साइंटिफिक मैथड एंड साइंस, राइट। इस लेक्चर में मैंने कोई भी पॉजिटिविस्ट इंक्लूड नहीं किया, पॉजिटिविज्म डिस्कस नहीं किया, तो उसमें क्या होगा, जितने भी हमने साइरस के सारे जो साइंटिफिक मैथड उसके वेरियस स्टेप्स जो हैं उनको पढ़ा है, हर एक स्टेप हर एक फीचर को पॉजिटिविस्ट क्या है इनकॉर्पोरेट करने की कोशिश करेंगे सोशियोलॉजी में, और उसके पीछे एक जस्टिफिकेशन दी जाएगी, राइट। और इसी हर एक स्टेप को क्या है नॉन पॉजिटिविस्ट क्रिटिसाइज करेंगे, वहां से क्रिटिसिज्म आ जाएगा आपका पॉजिटिविस्टिक मेथड का। तो यूनिटी ऑफ मेथड इज व्हाट इज यूनिटी ऑफ मेथड इज साइंस क्या है, इज एन अप्रोच, हमने बोला था इट इज अ वे और स्पिरिट और मेथोडोलॉजी इन विच वी अक्वायर नॉलेज, राइट। सो दिस मेथड इज कॉमन टू ऑल डिसिप्लिन्स, common to all these disciplines who advocate the use of scientific methods, right? हमने various disciplines देखे, psychology, philosophy, sociology, economics, physics, biology, astronomy, right? Similarly there could be multiple disciplines. If all these disciplines are using this scientific method or the scientific spirit or science, ठीक है, देन वी कैन कॉल ऑल ऑफ द मै साइंस इज साइंस क्या करता है, यूनिटी ऑफ मैथड अक्रॉस डिफरेंट डिसिप्लिन, द सेम यूनिटी ऑफ मैथड, दैट इज द फाइनल करेक्टरिस्टिक्स ऑफ साइंस। एक और आर्ग्यूमेंट देख लेते, इज एस्ट्रोलॉजी एंड साइंस, अकॉर्डिंग टू वैदिक स्क्रिप्चर्स एस्ट्रोलॉजी इज अ प्रिसाइज फील्ड, इट इज द वे इन विच वी कैन एग्जैक्टली डिटरमाइन द इम्पैक्ट ऑफ प्लैनेटरी बॉडीज ऑन द बिहेवियर ऑफ ह्यूमन, on his future, on his outcomes, right? Lekin the scientists say that the astrology is a false science, it is a pseudoscience, right? Astrology cannot determine the exact nature of events, or it cannot determine how these various planetary bodies are impacting the behavior of men. What is their influence? According to scientists, astrology give false predictions, vague statements, right? For instance, newspaper में आप राशि उठा के देखोगे, ठीक है, तो उसमें लिखा होगा कि एरिस या लिब्रा, और इज इट पॉसिबल दैट ऑल द इंडिविजुअल्स ऑफ दैट कैटेगरी, ठीक है, जो उसकी जिनकी जो राशि है
क्या सभी के साथ वो सेम चीज होगी? और वो जो भी लिखा भी होता है राशि में, दैट इज अ वेग, कहीं ना कहीं आप क्या उसके साथ कनेक्ट कर लेंगे, राइट? तो अकॉर्डिंग टू साइंटिस्ट, एस्ट्रोलॉजी इज अ फॉल्स साइंस, इट इज अ सूडो साइंस, एग्जैक्ट प्रिडिक्शंस नहीं देती, साइंटिफिक मेथड का इन्वॉल्वमेंट नहीं है, राइट? उसको क्या है, वेरीफाई नहीं किया जा सकता, वेरिफिकेशन नहीं हो सकती, सो दैट इज नॉट एन एग्जैक्ट साइंस. सो इन नेक्स्ट लेक्चर विल बी स्टडिंग अबाउट द वेरियस क्रिटिक्स ऑफ साइंटिफिक मेथड, विल बी स्टडिंग अबाउट वेरियस साइंटिस्ट हू गेव द क्रिटिक ऑफ साइंटिफिक मेथड, वेरियस यू कैन से फिलोसफर्स हू गेव द क्रिटिक ऑफ साइंस, इन विच विल बी टॉकिंग अबाउट थॉमस कोन्स साइंटिफिक रेवोल्यूशन, विल बी टॉकिंग अबाउट कार्ल पॉपर फॉल्सिफिकेशन मेथड्स, राइट?